लूज करिए, अब गर्दन टाइट करिए तो कैसे आप हम कुछ कर सकते हैं। एक अपने वॉलेक्स का इंजरी के मुझे अपनी लाइमलाइट के नहीं है ना पक्का। आप कहाँ रहते हैं? वो रखा है आपका 2.5 कट्ठा जमीन है, 21 लाख रुपये रखा है, 20 लाख रुपये 2.5 कट्ठा है। आपका बढ़िया फ्रंट बढ़िया है, 42 से 43 फ्रंट है।